लफड़ा लफड़ा यार है, सच बता रहा हूँ। गाड़ी लाइन ठीक भी है और नहीं भी है, सब अपने अपने पे डिपेंड करता है कैसे क्या है। कंट्रोल हो गई यार, ये देखो बस है भाई, घुस गई अंदर पूरी बुरी तरीके से। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो यार कैसे आप लोग, आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस यार आज का ब्लॉग करते स्टार्ट। यार रात में देखो, रात में भी हमारी एक ही गाड़ी थी, अभी दो गाड़ी है और ये पार्किंग रात में ना पूरी भर जाती है। फाइनली होटल वो रहा, तो यार फाइनली जाके नहा धो के और चाय वगैरह पी के यार आ गया, क्योंकि अभी आज तो 200 किलोमीटर चलने ना, इसके लिए बहुत आराम से कर रहा हूँ। फाइनली सामने अपनी गाड़ी, और गाइस आराम से 200 किलोमीटर ना बहुत ईजिली कर लेंगे आज। इसके लिए आराम से नहा धो के आराम से सो के उठा, आराम से नहाया और अभी बस निकलने की तैयारी है। तो गाइस अभी निकलते हैं, पहले थोड़ा सा टायर और देख लें, पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं ना प्रेशर बन जाए, क्योंकि यार प्रेशर बहुत ज़रूरी है। तो पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और प्रेशर बनाते हैं गाड़ी का, नहीं तो ना टाइम लग जाएगा। अपनी गाड़ी यार स्टार्ट कर दी है प्रेशर बनने के लिए, तो यार यहाँ पे अपना प्रेशर बनेगा, तब तक हम ना टायर वगैरह चेक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से निकलेंगे और टायर चेक करने के लिए ये ले लूँ, ये हथियार होता है। अरे यार कहाँ फंस गया ये। सही है गाइस, ऐसे बताने से ना पता चल जाता है कि कौन सा टायर पंचर है और कौन सा नहीं। और ये जो टेढ़ा टेढ़ा इससे गिट्टी निकल जाती है, तब इसको भी गुड है। देखो पूरा टच है ना, अंदर ऊपर पूरा टच है ना, थोड़ा सा बचा है कि थोड़ा ऊंचाई पे ना, सही है अभी। और यार सुबह सुबह ठंडा पानी पीने से ना पता नहीं क्यों मुझे यार खांसी आती है, समझ में नहीं आता ये। और दवा भी लिया हूँ, उसके बाद भी ना खांसी आती है थोड़ी बहुत। वो चढ़ाई पे इसके लिए थोड़ा सा डल है हवा, नहीं तो सही है गाइस। और एक आग गिट्टी है, उसको निकाल देते हैं और उसके बाद गाइस अपना ब्लॉग कंटिन्यू तो कर रहे हैं। और गाइस कमेंट में यार बताया करो कि आपको क्या अच्छा लग रहा है और क्या बुरा लग रहा है, तो उसका मैं सुधारूंगा। और गाइस एक बात और, आगे जाके ना मेरी इंस्टाग्राम आईडी फॉलो कर लो, जो कि अर्जुन लाइफ के नाम से है। तो अभी यार निकलते हैं, तो एक बार लोड चेक कर ले। यार लोड भी अपना अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। जो ट्रैक्टर जहाँ पे है वो ट्रैक्टर वहीं पे मस्त पड़ा है। सही है गाइस, सही है सही है सही है, इनमें कोई शक नहीं है यार। इसको करते हैं और आगे निकलते हैं, ये दो टायर और चेक करते हैं, मस्त। यार गाइस अभी यार निकलने की कोशिश करते हैं और देख लेते हैं एक बार अपना सामान वगैरह सब ओके है। तो गाइस सब ओके है, बस ये जो खांसी हमारी है ना ये नहीं रुक रही है, ये खांसी कंटिन्यू है। क्या अपना खांसी भी सही कर लेंगे धीरे धीरे। और उसके बाद गाइस अभी कंटिन्यू करते अपना ब्लॉग, आगे चलते हैं। तो चलो गाइस कंटिन्यू किया जाए अपना ब्लॉग और निकलते हैं आगे। अभी शिवपुरी आएगा, शिवपुरी के बाद अपना आएगा सीधा ग्वालियर। तो ग्वालियर में जाके रुकना पड़ेगा आगे के लिए। और चलो फिर कंटिन्यू करते हैं।
गाइस यार अभी हम रुक चुके हैं सरदार जी के होटल पे और यहाँ पे करेंगे नाश्ता करके गाइस, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे यार। अभी सुबह के बज रहे हैं यार 10 नहीं बज रहा होगा, अभी 10 ऊपर हो रहा होगा, क्योंकि टाइमिंग उतना बता नहीं सकता क्योंकि टाइम देखा ही नहीं ना, इसके लिए। चलते हैं करते हैं नाश्ता। अभी टायर और तो अभी बाद में देखेंगे, ये तो थोड़ा ठंडा हो जाता है फिर आराम से देख लेंगे। ऐसे थोड़ा हवा निकलेगा तो निकल जाएगा ना। और फाइनली ये अपना रहा होटल, सामने एसी रूम ठहरने की उत्तम व्यवस्था। तो चलो यार गाइस होटल पे ना नाश्ता करके फिर निकलते हैं। यार मेरी गाड़ी इतना पीछे आ गई है कि इतनी बड़ी है कि क्या मैं देख के शौक हो गया कि यार देखो कितने ट्रक हैं। मैं ये जो दिख रहा है ना जीप, ये बोलेरो है, यहाँ से लगभग 5-6 फीट यानी बचा होगा इसके आगे से। और यार ये ट्रक एक आ गया, ऊपर से इतनी जगह बाकी है। यार समझ में नहीं आ रहा कि मेरी गाड़ी इतनी बड़ी है और कि पीछे आ गई। अभी चल के देखेंगे। अभी पराठे बोल दिए नाश्ता के लिए, वहाँ पे पराठे लग रहे हैं। तो गाइस यार ये रहा अपना पराठा का क्वांटिटी चेक करो एक बार। तो यार खा लेते हैं फटाफट, उसके बाद मिलते हैं। पराठे तो खाने में मज़ा आ गया, पराठे खाने में। और इतना बड़ा पराठा था ना गाइस, पूरा तो नहीं खा पाया और पैक करा के ना साथ में लेके आ गया यार, काफ़ी बड़ा था ना इसके लिए। और यहाँ से खा पी के यार पराठे निकल चुके हैं आगे। अब धीरे धीरे यार आगे बढ़ रहे हैं। आगे चल के कहीं इंडियन ऑयल का ना पंप देख के गाड़ी रोकनी पड़ेगी, क्योंकि यार गाड़ी में अपने डीजल है नहीं। यहाँ पे देख सकते हो कांटा कितना हो गया। तो इसके लिए गाइस आगे चल के कहीं पर रोकेंगे, डीजल वगैरह लेंगे, फिर उसके बाद आगे निकलेंगे, क्योंकि अभी यार बहुत दूर जाना है। अभी शिवपुरी आएगा, तब ग्वालियर आएगा। ग्वालियर बस 150 किलोमीटर है। तब सोचो 50 लीटर, लगभग 50 लीटर से कम होगा डीजल। तो इतने में गाड़ी कैसे पहुँचेगी, कैसे बताओ। इसके लिए यार डीजल लेना बहुत ज़रूरी है। अभी इंडियन ऑयल का पंप देख के गाड़ी रोक देंगे, वहाँ से डीजल लेंगे, फिर उसके बाद आगे निकलेंगे गाड़ी। अभी यार चल रहे हैं धीरे धीरे। अभी शिवपुरी यहाँ से 25 किलोमीटर होगा, शिवपुरी से फिर निकल चलेंगे। तो गाइस ये अपना आ गया शिवपुरी और ये गाड़ी आ गई, हमारा रास्ता रोक रही है। फाइनली अभी रास्ता छोड़ दी। अब यार शिवपुरी पार करते हैं। ये अपना इस साइड में जाएगा कोटा, जो लेफ्ट साइड में जाएगा कोटा, और राइट साइड में जाएगा अपना झांसी, जो कि जाएगा झांसी, कानपुर, लखनऊ। यार अभी गाइस ये हो गया हम ब्रिज पार और शिवपुरी पार कर लिए। अभी पार नहीं किया, अभी आगे से फिर कर देता है, फिर भी अभी निकल चुके हैं। अब आगे यार आएगा अपना ग्वालियर, और शिवपुरी पार करके ना कहीं इंडियन ऑयल का पंप देख के यार रोकना है गाड़ी को, क्योंकि डीजल लेना है ना, इसके लिए। अब यार बराबर चलते हैं, कंटिन्यू कर सकता हूँ। ये देखो यार गाड़ी ना डिवाइडर तोड़ के सीधा अंदर घुस गई है, कंट्रोल हो गई यार। ये देखो बस है भाई, घुस गई अंदर पूरी बुरी तरीके से। वो तोड़ के डिवाइडर और सीधा घुस गई है। यानी मेरे हिसाब से स्पीड रही होगी इसकी 70-20 में होगी ना। और ये थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट है, जैसे कि सामने देख सकते हो, थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट है। ऐसे भी सामने भी टर्निंग पॉइंट है, इसकी वजह से ये गाँव नहीं ले पाए होंगे या नहीं ले रहे होंगे, तभी जाके गाड़ी ना सीधा डिवाइडर तोड़ के भाग गई अंदर। तो गाइस यार कभी भी गाड़ी चलाओ, नींद आ रही तो सो जाओ, और गाड़ी ना नींद में लगभग नहीं चलानी चाहिए, और दारू पी के नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि गाइस ये बुरी बात है।
गाड़ी यही कंट्रोल हो जाएगी तो दिक्कत आ सकती है आपको। वही हुआ है जो सामने हुआ है ऐसा ही होगा यार। अभी शाम के बज चुके हैं 4:30 और अभी डीजल नहीं मिला यार। डीजल पूरा ना ख़त्म है। अभी आज संडे भी है, देखो अभी आज संडे भी है, डीजल भी ख़त्म है यार। डीजल के लिए इंतज़ार कर रहा हूँ। ये कांटा देख सकते हो पूरा बैठ गया है। तो जैसे ये प्रेशर का उठा है ना, वैसे डीजल का भी उठता है, देखो। तो गाइस यार अभी कंपनी में लगभग फ़ोन कर दिया, 2-3-4 बार कर दिया। अभी कोई वो रिस्पॉन्स उधर से नहीं आया कि भाई डीजल मिलेगा आज या नहीं मिलेगा। और यार पंप पे गाड़ी ला के खड़ा हूँ क्योंकि OTP यहीं पे मतलब इंडियन ऑयल की पंप पे हमारी OTP होती है। तो यार इसके लिए अभी यहीं पे हैं, खड़े रहते हैं। और अभी कल डीजल मिलेगा। तो गाइस यार क्या बताएं, एकदम लफड़ा यार है, सच बता रहा हूँ। गाड़ी लाइन ठीक भी है और नहीं भी है, सब अपने अपने पे डिपेंड करता है कैसे क्या है। तो गाइस देखते हैं अभी डीजल कब तक मिलता है। तो इससे कल ही मिलेगा। आज यहीं होटल पे पंप पे लगा के सोएंगे और डीजल का इंतज़ार करेंगे। गाइस अभी ग्वालियर बाईपास पे है यार, क्योंकि डीजल फिर से यानी वहाँ पे 30 लीटर डीजल डाले थे 3000 का। तो यार 31 लीटर कुछ आया था। तो फाइनली 45 किलोमीटर चल चुकी है। तो अभी मेरे हिसाब से 5-10 किलोमीटर और जाएगी। तो पहले ही रोक लिया क्योंकि आगे ना कोई पंप भी नहीं है और होटल भी नहीं है। तो अभी यहाँ पे रोक लिया और जब सुबह अपना डीजल पास होगा फिर निकलेंगे। तो गाइस अभी यार खाना ना खाते हैं और आराम करते हैं, फिर सुबह जब ऑफिस खुलेगा उसके बाद देखते हैं क्या होता है। तो यार क्या करें, परेशानी आई है इस कंपनी में, यार देखेंगे झेलेंगे थोड़ा बहुत। अभी फाइनली यार ये सामने होटल और अभी यार बाईपास पे बस रुक चुके हैं। चलते हैं खाना खाते हैं, खाना खा के फिर मस्त सोएंगे। फिर सुबह देखते हैं डीजल का क्या होता है। और यार डीजल वगैरह लेके खाली कर ले क्योंकि यार बहुत दिक्कत आ रही है इसमें, थोड़ा डीजल के लिए खड़ा होना पड़ रहा है, बताओ। और ये भाई ये होटल है, आराम से खाना ना खाते हैं सोते हैं, क्या करें, टेंशन लेने से तो कुछ होगा नहीं। तो गाइस यार खाना खा के फाइनली रेडी हो गया और अब सोने की बारी है क्योंकि अब यार गाड़ी में डीजल भी नहीं है। और यहाँ से अभी 128 किलो 30 किलो पकड़ लो, 130 किलोमीटर और सफ़र तय करना है। तो यार डीजल की वजह से ना ऐसे चलना पड़ रहा है, क्या करूँ। तो गाइस आज का ब्लॉग यार यहीं पर एंड करते हैं। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और अगर करके रखे हो तो यार लाइक करो और कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। तो गाइस अगर कोई भी क्वेश्चन आंसर करना हो ना तो हमारी इंस्टाग्राम ID फॉलो कर लो, अर्जुन लाइव के नाम से इंस्टा पर जाके सर्च करो, हमारी ID निकल आएगी। और गाइस आज का ब्लॉग तब यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद।